दोस्तों आज मिले इतिहास के सबसे खतरनाक पक्षियों से केलेंक। जिस तरह ईगल आसमान में उड़कर शिकार का पीछा किया करता है, ठीक उसी प्रकार ये शिकार को दौड़ा दौड़ा के मारती है। साइंटिस्ट को इस पक्षी का स्कल मिला तो उन लोगों का सर चकरा गया, क्योंकि इस स्कल का साइज 28 इंच का था, जो दुनिया में आज तक का सबसे बड़े पक्षी का सर है। जिसके सारे इतने पावरफुल वाइड कर देती थी, भालू जैसे बड़े जानवर को ऐसे मारती थी जैसे कोई चाकू मारा हो। कोरुस राकोस साउथ अमेरिका में ये पक्षी जो धरती से 13 मिलियन साल पहले विलुप्त हो गई है। साइंटिस्ट की मानो तो इस पक्षी का विशालकाय हाइट 8 फुट की थी, जो अपने मजबूती के चलते ये किसी भी जानवर को एक में मौत के घाट उतार देती थी। टाइटानिस ये भी एक नॉन फ्लाइंग बर्ड है जो छोटे बड़े जानवरों का शिकार करती है। 1.8 मिलियन साल पहले धरती से विलुप्त हो गई।